अरे अरे, उधर रोड पर क्या गिरा है? ओहो, ये तो कोई किचन ग्राइंडर लग रहा है। चलो, अमन के बर्थडे गिफ्ट का जुगाड़ हो गया। अब इसे घर ले जाकर अच्छे से साफ कर देता हूँ। अरे बाबा, आप तो मार्केट गए थे ना भाई के लिए गिफ्ट लाने, तो ये क्या कचरे से उठा लाए? कोई ढंग का काम कीजिए और भाई को कुछ बड़ा और प्यारा सा गिफ्ट दीजिए। अरे अन्नू बेटी, तुम्हें तो पता है ना, मेरी नौकरी चली गई है और ना ही मेरे YouTube चैनल का कुछ हुआ है। वीडियो तो सब देखते हैं, लेकिन लाइक और सब्सक्राइब कोई नहीं करता। सब लोग सिर्फ नाचने वाली लाड़कियों को ही सपोर्ट करते हैं। हम जैसे गरीबों को कौन करता है? अरे पापा, आप टेंशन मत लीजिए, लोग जरूर सब्सक्राइब करेंगे।